क्या तुमने कभी महसूस किया है कि सामने वाला कुछ कह रहा होता है लेकिन उसके शब्द कुछ और नहीं कहते? कभी लगा है कि उसकी आंखें उसके मुंह से ज्यादा सच बोल रही हैं? अगर हाँ, तो तुम साधारण नहीं हो। यह चैनल शोर के लिए नहीं है। यह चैनल उन लोगों के लिए है जो भीड़ में भी अकेले सोचते हैं। यहाँ हम वो बातें करेंगे जो कोई जोर से नहीं कहता, लेकिन हर कोई अंदर से महसूस करता है। सुनो ध्यान से। हर इंसान दो जिंदगियां जीता है। एक वो जो दुनिया को दिखती है और दूसरी वो जो सिर्फ वो खुद जानता है। जब कोई मुस्कुराता है तो जरूरी नहीं कि वो खुश हो। जब कोई चुप है तो जरूरी नहीं कि उसे कुछ कहना ना हो। असली बातें शब्दों में नहीं होती। अगर तुम किसी को समझना चाहते हो तो उसकी बात मत सुनो, उसके रुकने को देखो, उसकी सांसों को महसूस करो, उसकी आंखों की थकान पढ़ो। क्योंकि झूठ शब्द बोलते हैं, सच शरीर बोलता है। हर इंसान कुछ ऐसा छुपा रहा है जो वो किसी को नहीं बताता। कोई डर छुपा रहा है, कोई टूटन, कोई ऐसा सपना जो कभी पूरा नहीं हुआ। और जब वो इन सब के साथ दुनिया के सामने खड़ा होता है तो वो मजबूत दिखने की कोशिश करता है, लेकिन अंदर वो बस समझा जाना चाहता है। जिस दिन तुम यह समझ गए कि हर इंसान अपने अंदर एक युद्ध लड़ रहा है, उस दिन से तुम किसी को हल्के में नहीं लोगे। गुस्सा दिखे तो उसके पीछे दर्द खोजोगे, अहंकार दिखे तो उसके पीछे डर समझोगे। जो ज्यादा बोलता है वो अक्सर सबसे ज्यादा अकेला होता है, और जो चुप रहता है वो सबसे ज्यादा महसूस करता है। यही कला है दिमाग पढ़ने की। कोई जादू नहीं, कोई शक्ति नहीं, बस गहरी उपस्थिति। जब तुम सच में सुनना सीख जाते हो तो सामने वाला बोलना भूल जाता है। आज रात जब तुम किसी से बात करो, उसके शब्दों से पहले उसकी खामोशी सुनना। हो सकता है तुम्हें पहली बार किसी इंसान का असली रूप दिख जाए। यह अंतर्वेब है जहां हम दुनिया नहीं, खुद को समझते हैं। अगर यह बात तुम्हारे अंदर कहीं छू गई हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।